हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X100 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की आवाज़ नहीं आती है या फिर रुक-रुक के आती है या फिर बिल्कुल ही नहीं आती है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है? देखिए, सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन को आपको रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा-सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, मोबाइल फ़ोन ऑटोमैटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला काम करना ये है कि मोबाइल फ़ोन का आपको ना स्टेटस बार ये ओपन करना है। अगर इसमें आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। और ये भी आपको चेक करना है कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको ब्लूटूथ भी बंद करके रखना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी बंद करके रखना है। ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है ना, तो इससे हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको इन तीनों सेटिंग को बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, ठीक है। बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। अगला काम आपको करना क्या है? अगला काम आपको करना ये है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है ना, आपको उसे चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। आपको जो है ना, इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन के जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा कि मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है। ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर की साइड ये सर्च आइकन का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे रीसेट ऑप्शन ये शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। आप जो है ना, रीसेट ऑप्शन की सेटिंग को टैप कर लीजिए। इसके अंदर आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम पहले करने हैं, उसके बाद मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना मोबाइल फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं, ठीक है।